मैं मुबल्लिग़ बनूं सुन्नतों का, खूब चर्चा करूं सुन्नतों का, हो करम बहरे खाके मदीना। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबियीन, अम्मा बाद, فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وصحابك يا نور الله، اللہ پاک کے پیارے اور آخری نبی मक्की मदनी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारक फरमान है, इन्नमल आमालु बिन्नियात, आमाल का दारो मदार नियतों पर है। अल्लाह पाक की रज़ा के लिए, सवाब के लिए अच्छी अच्छी नियतें कर लें, रज़ा इलाही के लिए, उसूल सवाब के लिए, इल्मे दीन हासिल करने के लिए इस बयान में शरीक रहूँगा। साहबी रसूल हज़रत अबू तलहा अंसारी रदी अल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि एक मरतबा का वाक़या है कि सुबह के वक्त अल्लाह पाक के आखिरी नबी रसूल हाशमी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पुरनूर चेहरे पर खुशी के आसार ये नजर आए, तो सहाबा किराम अलैहिम रिदवान नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जियारत करके अपने दिलों को ठंडा करते थे, चेहरे पर जब खुशी के आजार देखे तो इसका सबब पूछा, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह पाक ने पैगाम भेजा है, ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपका जो उम्मती आप पर एक बार दुरूद पढ़ेगा मैं उसके लिए 10 नेकियां लिखूंगा, उसके 10 गुना मिटा दूंगा और 10 दर्जात बुलंद फरमाऊंगा। मोमिनों पढ़ते नहीं क्यों अपने आका पर दुरूद, मोमिनों पढ़ते नहीं क्यों अपने आका पर दुरूद, है फेरिश्तों का वज़ीफ़ा सलातो व सलाम। तो दुरूद व सलाम की आदत बनाए रोजाना, कम अज कम 313 दुरूद पाक ये हम पढ़ें, इसका कोई सूरत बनाए, 12 मिनट 15 मिनट अगर आप तसल्ली से एक जगह बैठ जाएं तो ये अमल जो है वो होगा और इंशाअल्लाह करीम इसकी बरकतें आप खुद ही देखेंगे। पारा एक सूरह बकरा आयत नंबर 49 और 50, इसकी तिलावत सुनिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِنْ رَبِّكُمْ عَظِيمٌ। وَإِذْ
فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. آسان ترجمہ قرآن کنز العرفان. اور یاد کرو جب ہم نے تمہیں فرعونیوں سے نجات دی جو تمہیں بہت برا عذاب دیتے تھے, تمہارے بیٹوں کو ذبح کرتے تھے اور تمہاری بیٹیوں کو زندہ چھوڑ دیتے, اور اس میں تمہارے رب کی طرف سے بڑی آزمائش تھی. اور یاد کرو جب ہم نے تمہارے لیے دریا کو پھاڑ دیا تو ہم نے تمہیں بچا لیا اور فرعونیوں کو تمہاری آنکھوں کے سامنے غرق کر دیا. تو پیارے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین, ہم نے پارا ایک سورہ بقرہ آیت نمبر 49 اور 50 یہ سننے کی سعادت حاصل کی. سورہ بقرہ آیت 40 سے بنی اسرائیل جو قوم گزری ہے اس کا پورا واقعہ بیان ہوا ہے, اس پر کلام شروع ہوا. تو تقریباً 11 رکوع بنی اسرائیل کے متعلق ہیں کہ انہیں تفصیل کے ساتھ نیکی کی دعوت دی گئی, ایمان قبول کرنے کا حکم دیا گیا, ان کے اسلام کے متعلق جو شبہات تھے اس کا تفصیل سے جواب دیا گیا. اب بنی اسرائیل کو ایمان کی جو دعوت دی گئی اس کے مختلف انداز یہ اختیار کیے گئے. ان میں سے ایک یہ کہ ان پر اور ان کے آباء و اجداد پر جو اللہ پاک کے انعامات ہوئے انہیں وہ یاد دلایا گیا اور فرمایا گیا کہ ان نعمتوں کا شکر ادا کرو. اللہ پاک نے تمہیں تمہارے آباء و اجداد کو جو نعمتیں دیں ان کا شکر ادا کرو, اور ایمان قبول کر کے دنیا اور آخرت میں کامیابی حاصل کر لو. اور آیت نمبر 49 سے انہی انعامات کا ذکر شروع ہو رہا ہے. تو سب سے پہلے اس آیت مبارک میں جس انعام کا ذکر ہوا وہ بنی اسرائیل کی آزادی ہے, اور اس کا واقعہ کیا ہے آئیے وہ سنتے ہیں, پھر آیت کریمہ کے حوالے سے تفصیل سنیں گے. بنی اسرائیل اس کا آبائی وطن ملک شام میں کنعان نامی علاقہ تھا. جب حضرت یوسف علیہ السلام مصر تشریف لائے اور یہاں آپ نے اعلان نبوت فرمایا, اہل مصر کو کفر و شرک سے روکا, انہیں اللہ وحدہ لا شریک کی طرف بلایا گیا, اور اللہ پاک نے حضرت یوسف علیہ السلام کو عزیز مصر یعنی مصر کے وزیر اعظم کا عہدہ عطا فرمایا. تو اس وقت کا بادشاہ بھی حضرت یوسف علیہ السلام پر ایمان لے آیا, فرما بردار ہو گیا. اس وقت حضرت یوسف علیہ السلام کے والد حضرت سیدنا یعقوب علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام, 11 بھائی, باقی جو اہل خانہ تھے وہ مصر تشریف لائے. اب بنی اسرائیل جو ہے وہ حضرت یعقوب علیہ السلام کی اولاد تھے, اور مصر کے وزیر اعظم حضرت یوسف علیہ السلام کے خاندان والے بھی تھے, لہذا مصر میں بنی اسرائیل کی بڑی عزت تھی, ان کا مقام اور مرتبہ تھا, لوگ ان کی بڑی عزت کیا کرتے. آخر یوسف علیہ السلام نے دنیا سے پردہ فرمایا, وقت گزرتا گیا, صدیاں گزر گئیں, مصر کی حکومت میں ایک مغرور اور سرکش شخص کے ہاتھ حکومت آئی. وہ کون تھا؟ ولید بن مصعب اس کا نام تھا اور لقب تھا فرعون, اور اس بدبخت نے خدائی کا دعویٰ کیا اور بنی اسرائیل کو یوں سمجھ لیجئے کہ اپنا غلام بنا لیا. یہ اللہ پاک کی شان دیکھیں, قدرت کی کیسے نظارے ہیں کہ کسی نے لکھا
कि गदा को बादशाह या बादशाहों को गदा कर दे, गदा को बादशाह या बादशाहों को गदा कर दे। मेरे मालिक तू जब चाहे किसी को क्या से क्या कर दे, मेरे मालिक तू जब चाहे किसी को क्या से क्या कर दे। तो मदनी चैनल के नाजरीन, ये अल्लाह पाक की कुदरत की एक अजीब निशानी है। यानी खुद आप गौर फरमाएं कि अल्लाह पाक जिसे चाहता है बादशाही अता फरमा देता है, जिसे चाहे चाहता है गुलामी की जंजीरों में जकड़ देता है। व तो इज्जु मन तशा व तो जिल्लु मन तशा, कि और तू जिसे चाहता है इज्जत देता है और जिसे चाहता है जिल्लत देता है। किसी ने कहा कि किसी को ताजे वकार बख्शे, किसी को ताजे वकार बख्शे, किसी को जिल्लत के गार बख्शे, जो सबके माथे पे मोहरे कुदरत लगा रहा है वही खुदा है। उस रब करीम की इबादत, उस रब करीम की फरमा बरदारी और उस रब करीम की इताअत, उसके अहकामात पर अमल, ये इंसान को तरक्की दिलाती है। आज हम में से कौन है जो रोना धोना नहीं कर रहा है? मसाइल, परेशानियां, मुश्किलात, हर एक के बाद एक अपनी लिस्ट बनी हुई है। दावत इस्लामी के इशाती इदारे मकतबतुल मदीना की किताब है अल्लाह वालों की बातें, इसकी दूसरी जिल्द के पेज नंबर 460, इस पर हजरत सैयदना अब्दुल्ला बिन मैमून रहमतुल्लाह अलैह बयान करते हैं कि मैंने हजरत सैयदना मुआविया बिन कुर्रा रहमतुल्लाह अलैह को फरमाते सुना कि अल्लाह पाक बंदे को पूरे महीने का रिस्क एक दिन में अता फरमा देता है। गौर से सुनिएगा मदनी चैनल के नाजरीन, अल्लाह पाक अपने बंदे को पूरे महीने का रिस्क एक दिन में अता फरमा देता है अगर वो अपने मामलात को दुरुस्त कर ले। मामलात को दुरुस्त करना क्या? नमाज, तकवा, परहेजगारी, इबादत। हम तो रोना रोते हैं ना कि ये नहीं हो रहा, वो नहीं हो रहा। आए रब की इबादत की तरफ, आए रब की इताअत की तरफ, आए रब की फरमा बरदारी की तरफ, फिर देखें कैसे रहमत के बरकत के दरवाजे खुलते हैं। अगर हम में से कोई भी जिसके तहत अगर दो चार मुलाजिम हो, आप खुद इस बात का जवाब अपने आप से पूछ ले। आपके मुलाजिम को आप 8 बजे बुलाओ, आपका मुलाजिम 10 बजे आए, आप कबूल करेंगे उसको? आप अपने मुलाजिम को किसी काम से भेजो, वो काम ही कर करना है, आप कबूल करेंगे उसको? आए दिन छुट्टियां करता रहे, देखे तो मोबाइल पे बैठा हुआ है, ध्यान ही नहीं दे रहा अपने काम पर, आप बताएं उसको तनख्वाह देंगे आप? जब हमारा भी ये आलम है कि जिसको चंद सौ हजार रुपए तनख्वाह देते हैं काम पूरा लेते हैं, जिस रब्बे करीम ने हमें इस दुनिया में भेजा मकसद क्या? खलकल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, मौत और जिंदगी को पैदा किया कि जांच करें कि तुम में कौन अच्छे अमल करता है। वमा खलकतुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियाबुदून, कि हमने जिन और इंसान इसलिए बनाए कि हमारी इबादत करें। तो फरमा बरदारी और इताअत अगर कोई करता है, बुजुर्ग फरमाते हैं कि अल्लाह पाक अपने बंदे को पूरे महीने का रिस्क एक दिन में अता फरमा देता है अगर वो अपने मामलात को दुरुस्त कर ले। तो अल्लाह पाक भी उसके हाथों में इस्लाह फरमा देता है, फिर वो और उसके अहलो इयाल पूरा महीना खैरियत से गुजारते हैं। और अगर वो अपने मामलात को दुरुस्त ना करे तो अल्लाह पाक उसके हाथों में फसाद पैदा कर देता है, फिर वो और उसके अहलो इयाल पूरा महीना फसाद और शर में गुजारते हैं। तो जो कुछ भी है वो अपने ही हाथों के हैं करतूत,
शिकवा है जमाने का न किस्मत से गिला है। देखे हैं ये दिन अपनी ही गफलत की बदौलत, सच है कि बुरे काम का अंजाम बुरा है। तो बनी इसराइल कई सालों तक फिरौन की गुलामी में जिंदगी गुजारते रहे, आखिर रब्बे रहमान को उनकी आजादी मंजूर हुई, अल्लाह पाक ने मूसा अलैहि सलाम को नबी बनाकर भेज दिया, मूसा अलैहि सलाम ने फिरौन को हक की दावत दी। दो बुनियादी मौजू थे मूसा अलैहि सलाम के, पहली कि फिरौन जो खुदाई का दावा करता है वो उसे तौबा करे, बंदा है बंदा बने, अल्लाह पाक वाहदहू ला शरीक के हुजूर सर झुकाए और अल्लाह पाक की फरमा बरदारी में आ जाए, पहली बात। और दूसरी, फिरौन ने बनी इसराइल को ना हक अपना गुलाम बना लिया, इन्हें गुलामी से आजादी दे दे। ये दो बुनियादी बातें थी। कुरान करीम में है कि हजरत मूसा अलैहि सलाम ने फरमाया, सूरह आराफ में इसका तस्करा है, قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل, बेशक मैं तुम सब के पास तुम्हारे रब की तरफ से निशानी लेकर आया हूं, तो बनी इसराइल को मेरे साथ छोड़ दे। मूसा अलैहि सलाम ने अपने इस दावे पर दलाइल दिए, मौजजात दिखाए, फिरौन को उसकी कौम को समझाया, मगर फिरौन जिद्दी था, जिद्दी रहा, सरकश था, सरकश रहा, उसके सर पर ताकत का, सल्तनत का, ताजो तख्त का नशा ये चढ़ा हुआ था। उस बदबخت ने मूसा अलैहिस्सलाम की नाफरमानी की, मूसा अलैहिस्सलाम की शान में गुस्ताखियां की, मूसा अलैहिस्सलाम और बनी इसराइल को तकलीफें पहुंचाने की नापाक कोशिशें की, और माज़अल्लाह मूसा अलैहिस्सलाम को शहीद करने के मनसूबे बनाए थे। जब फिरौन ने तमाम हदें पार कर दी, अपने कुफर में बिल्कुल ढीठ हो गया, बनी इसराइल को किसी तौर पर आजाद करने पर तैयार ना हुआ, तो अल्लाह पाक ने फिरौन को उसके लश्कर समेत दरिया में गर्क कर दिया, हमेशा हमेशा के लिए जहन्नम का ईंधन बन गया। और यूं मूसा अलैहि सलाम के सदके इनको आजादी नसीब हुई, गुलामी से, गैर मुस्लिमों के और जालिमों के जुल्म से नजात, ये आजादी मिल जाना, प्यारे प्यारे इस्लाम भाइयों, अल्लाह पाक भी एक बहुत बड़ी नेमत है। और इसी इनाम का जिक्र इन आयात में जो आज बयान हुई है, क्या फरमाया, वह इज, और जब, ए बनी इसराइल याद करो, क्या याद करो, नजैनाकुम, हमने नजात दी तुम्हें, किससे नजात दी, मिन आली फिरौन, फिरौन वालों से, यानी फिरौन और उसकी कौम से, ए बनी इसराइल तुमको नजात दी। ये बद अंजाम क्या करते थे, यसू मुनकुम सू अल अजाब, तुम्हें पहुंचाते थे बुरा अजाब। ये बनी इसराइल पर फिरौनियों ने बड़ी सख्तियां कर रखी थी, क्या थी, इनके बच्चों को अपना गुलाम बना लिया था, इनकी औरतें फिरौनी औरतों की खादमाएं थी, इनके नौजवानों से सख्त दुश्वार गुजार काम कराए जाते थे, गरीबों पर भारी टैक्स मुकर्रर थे, इसराइली बूढ़े ईंटे बनाते, फिरौनियों के मकाना तामीर करते थे, बूढ़ी औरतें इनके लिए सूत काट कर कपड़ा तैयार करती थीं, बस बड़ा जुल्म होता था। उन्हीं में से एक जुल्म किया था, कुरान में तस्करा है, युज़बिहूना अबनाअकुम व यस्तहयूना निसाअकुम, वो ज़िबा करते थे तुम्हारे बेटे और जिंदा छोड़ देते तुम्हारी औरतें बच्चियां। ये सबसे बड़ी सख्त मुसीबत थी, क्योंकि लड़कों को जिबा कर देने से बनी इसराइल की नस्ल खतरे में थी, क्योंकि वैसे भी मर्दों के बगैर औरतों की जिंदगी गुजारना ही मुश्किल होता है, इनकी इज्जत खतरे में रहती है। फिरौनी छोटे बच्चों को जिबा करते, इनकी माओ के दिलों पर खंजर चलते थे, सख्त सदमे पहुंचते थे। और अल्लाह पाक ने मजीद इरशाद फरमाया, वफी ज़ालिकुम बलाउम मिन रब्बिकुम अज़ीम, और इसमें तुम्हारे रब की तरफ से बड़ी आजमाइश थी। यानी ऐ बनी इसराइल, फिरौनियों के इन मजालिम में तुम्हारे लिए बड़ा सख्त इम्तिहान था, तुम बड़ी मुश्किलात में घिरे हुए थे। फिर क्या हुआ, अल्लाह पाक ने बनी इसराइल की नजात के लिए मूसा अलैहिस्सलाम को भेजा, आपने फिरौन को ईमान की दावत दी,
फिरौन ने ना मानी। कई साल की नेकी की दावत के बाद मूसा अलैहिस्सलाम आखिर अपनी कौम को लेकर अल्लाह के हुक्म से रातों रात मिस्र से रवाना हुए। फिरौन को खबर मिली 70,000 का लश्कर लेकर पीछे आया। अब बड़ी मुश्किल हुई, सामने दरिया नील था, पीछे फौज थी, दरमियान में बनी इसराइल थे। ऐसे मुश्किल वक्त में अल्लाह पाक ने अपने नबी मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि ए मूसा अपना आसा दरिया पर मारिए। मूसा अलैहिस्सलाम ने जू ही अपनी लाठी मुबारक दरिया पर मारी, फौरन दरिया का पानी दीवारों की तरह खड़ा हो गया और इसके अंदर 12 रास्ते बन गए। कुरान में इस वाक्य का मौजूद है। बनी इसराइल आराम से इन रास्तों से गुजर गए, दरिया पार कर गए। फिरौन की फौज ने जब देखा कि ये जा रहे तो वो भी पीछे पीछे चल पड़े। और इधर बनी इसराइल दरिया के दूसरे किनारे से बाहर हुए, इधर फिरौन की फौज दरिया में दाखिल हुई। उसी वक्त अल्लाह पाक के हुक्म से दरिया का पानी फिर आपस में मिल गया और फिरौन की पूरी फौज दरिया में गर्क हो गई। इसका भी कुरान में तस्करा है, وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ। और याद करो जब हमने तुम्हारे लिए दरिया को फाड़ दिया तो हमने तुम्हें बचा लिया और फिरौनियों को तुम्हारी आंखों के सामने गर्क कर दिया। ये अजीम इनाम था जो बनी इसराइल पर किया गया, इन्हें फिरौन के जुल्म से आजादी अता की गई थी। मेरे प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, इन वाकयात को जो हमने अभी सुना, जरा हम अपने मुताल्लिक गौर करें। 14 अगस्त धूमधाम से हम मनाते हैं, क्यों कि 14 अगस्त 1947 अल्लाह पाक ने हमें आजाद मुल्क अता फरमाया। इस बात में कोई शक नहीं कि बनी इसराइल की आजादी में और पाकिस्तान की आजादी में जमीन आसमान का फर्क है। बनी इसराइल को फिरौन से आजाद करने वाले ये अल्लाह के नबी मूसा अली सलाम थे और पाकिस्तान की आजादी के लिए कोशिश करने वाले नबी नहीं थे बल्कि अंबिया किराम के गुलाम और इमामुल अंबिया महबूबे खुदा के मानने वाले थे। कोई भी गैर नबी हरगिज हरगिज नबी के बराबर नहीं हो सकता। इसलिए बनी इसराइल की आजादी में और पाकिस्तान की आजादी में जमीन आसमान का फर्क है, मगर बनी इसराइल की आजादी में, आजादी के बाद उनके किरदार में हमारे लिए इबरत और नसीहत है। इससे हमें क्या पता चलता है कि आजादी कहते किसे, आजादी मिलने पर क्या करना चाहिए, आजादी मिलने के बाद जिंदगी का अंदाज कैसा होना चाहिए। जरा पाकिस्तान की तारीख पर नजर डालिए, मदनी चैनल के नाज़रीन गौर कीजिएगा, यहाँ हाजरीन भी गौर कीजिएगा। 1857 में आजादी की पहली इज्तिमाई और मुनज्जम कोशिश की गई और इस आजादी के लिए सबसे पहले जिन्होंने आवाज उठाई वो बहुत बड़े आशिक़े रसूल, माहिर आलिम दीन हजरत अल्लामा फजल हक खैराबादी रहमतुल्लाही अलैह। ये आजादी की इन सबसे पहली कोशिश करने वाले और इसमें तकरीबन 22,000 उलमाए किराम शहीद हुए और इसमें भी मुसलमानों के जो हौसले थे वो पस्त ना हुए। मुसलमान कोशिश करते रहे, आशिकाने रसूल उलमाए किराम रात दिन मेहनत करते रहे। सदरुल अफाजिल मौलाना नईमुद्दीन मुरादाबादी, मुफ्ती अहमद यार खान नईमी, खलीफा आला हजरत हजरत मौलाना अब्दुल अली मीरठी, मौलाना दीदार अली शाह साहिब, मुहद्दिस आजम हिंद, मुहद्दिस कछोछवी, मुहद्दिस अलीपुरी, अबुल हसनात सैयद अहमद कादरी, अल्लामा अब्दुल गफूर हजारवी, अल्लामा अब्दुल सत्तार खान नियाजी, ख्वाजा कमरुद्दीन सियालवी, पीर जमात अली शाह साहिब, पीर साहिब मानकी शरीफ, पीर साहब जकोड़ी शरीफ रहमतुल्लाही अलैहिम अजमाइन और सैकड़ों उलमा मशायख अहले सुन्नत ने तहरीक पाकिस्तान में खूब हिस्सा लिया। बड़े सगीर के गोशे गोशे में जाकर तकरीरें की, आपने नज़में पढ़ी जाने लगी, मुसलमानों के दिलों में पाकिस्तान की मोहब्बत डाली गई। बल्कि उलमाए अहले सुन्नत के मुतालिक तो किताबों में यहां तक लिखा है कि 1946 में जब तहरीक पाकिस्तान अपने आखिरी मराइल पर थी, ये उलमा घर घर जाकर भी दावतें दी और मुसलमानों पर एक आजादी इस्लामी हुकूमत के लिए मोहब्बत पैदा की गई। आखिर इनकी दुआएं कबूल हुई, उलमा मशाइख
अवाम मुस्लिम रहनुमाओं की कोशिशें रंग लाई। 14 अगस्त का दिन आया, 27वीं शब थी रमजान की। ऐसे बाबरकत लम्हात में रात 12 बजे ऐलान हो गया कि अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमानों का अलहदा इस्लामी मुल्क पाकिस्तान वजूद में आ चुका है। किबरिया का लुत्फ था और रहमत शाह जमन, हमको 47 में हासिल हुआ अपना वतन। हम पे जिद्दो जहद आजादी में थे साया फिगन, औलियाए उम्मत अहमद सहाबा पंजतन। अहले सुन्नत वल जमात की मकासिद से लगन, रंग कैसे लेना आती क्यों ना मिल जाता वतन। सैकड़ों पीरों हजारों आलिमों की दौड़ धूप थी नतीजा खेज, हमने ले लिया अपना वतन। तो प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, जिस तरह बनी इसराइल को फिरौन से आजादी मिलना एक बहुत बड़ी नेमत थी, इसी तरह हमें गैर मुस्लिम हुकूमतों से नजात मिलना ये रब्बे करीम का बहुत बड़ा इनाम है। जैसे बनी इसराइल ईमान वाले थे, फिरौन के जेरे हुकूमत रह रहे थे, इसी तरह मुगलिया सल्तनत के जवाल के बाद बर्रे सगीर पर गैर मुस्लिमों की हुकूमत आई, मुसलमान इनके जेरे हुकूमत आ गए। अब मुसलमानों को इनके बनाए हुए कवानीन के मुताबिक जिंदगी गुजारनी पड़ती थी। जाहिर है गैर मुस्लिम जो कानून बनाएगा वो कुरान और सुन्नत के मुताबिक तो नहीं बनाएगा, इसलिए मुसलमानों पर कुरान पर अमल, सुन्नतों पर अमल और इस्लाम की तालीमात पर अमल करना दुश्वार था। हुकूमत जब चाहती जिस दीनी मसले में जाती रुकावट खड़ी कर देती। नमाज पढ़ने में मुश्किलात थी, रोजे रखने में मुश्किलात थी, कुर्बानी करने में दुश्वारियां थी, मुसलमान कर्जों के बोझ तले तबे जा रहे थे। आखिर बनी इसराइल पर जैसे करम हुआ, इन्हें आजादी मिली, यूं ही रब्बे रहमान अपने महबूबे जीशान के सदके अल्लाह पाक ने हमें भी आजादी से माला माल किया और हमें आजाद मुल्क अता फरमाया। तो आजादी के बाद बनी इसराइल की क्या हालात हुए, सुनिए। अल्लाह पाक ने बनी इसराइल को फिरौन से और फिरौन के जुल्म और सितम से आजादी अता फरमाई। अब होना क्या चाहिए था, होना ये चाहिए था कि नेमत का शुक्र अदा करते, अल्लाह पाक के हुजूर झुक जाते, अल्लाह पाक की फरमा बरदारी करते, अल्लाह पाक के अहकाम को दिलो जान से तस्लीम कर लेते। मगर बनी इसराइल ने नाशुक्री की। जब फिरौन गर्क हुआ तो बनी इसराइल ने उसको गर्क होते हुए खुद देखा था, मगर यहां से थोड़ी दूर आगे गए, देखा कि कौम है जो झूठे खुदाओं की पूजा में मसरूफ है, शिर्क कर रही है। कुरान में इसका वाकया है। ये देखकर बनी इसराइल बोले, सूरह आराफ की आयत नंबर 138 में इसका तस्करा हुआ, या मूसा जअल लना इलाहन कमा लहुम आलिहा, ए मूसा हमारे लिए भी ऐसा ही एक माबूद बना दो जैसे इनके कई माबूद हैं। अल्लाह अकबर, एक काफिर का अंजाम देखकर आ रहे। जुर्रत देखिए कि अल्लाह के नबी मूसा अलैहि सलाम से शिर्क की इजाजत मांग रहे, और अल्लाह पाक हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को तौरे शरीफ अता फरमाने के लिए कोहे तूर पर बुलाया। मूसा अलैहिस्सलाम 40 दिन के लिए कोहे तूर पर तशरीफ ले गए, पीछे बनी इसराइल भटक गए। सामरी नामी एक जादूगर ने उनके लिए धात का एक बछड़ा बनाया, बनी इसराइल ने उस बछड़े को ही खुदा मान लिया। बनी इसराइल को तौरे शरीफ अता की गई थी, उन्होंने इस पर अमल करने से साफ इनकार कर दिया। अल्लाह पाक ने कोहे तूर को जड़ से उठाकर उनके सरों पर लटका दिया और फरमाया, सूरह बकरा में इसका तस्करा है, खुदू मा आतैनाकुम बिकुव्वतिन वज़कुरु मा फीही, मजबूती से थामो उस किताब को जो हमने तुम्हें अता की है, और जो कुछ इसमें बयान किया गया उसे याद करो। दोस्तों वो डर गए, कोहे तूर हमारे ऊपर ना गिरा दिया जाए। उन्होंने तौरात पर अमल करने का वादा कर लिया, लेकिन फिर वादे से फिर गए। तो गरज, प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाजरीन, ये आजादी जो एक नेमत थी, तो बनी इसराइल को चाहिए था कि उसका शुक्र अदा करते, मगर उन्होंने नाफरमानी की, मूसा अलैहि सलाम की नाफरमानी की, अल्लाह पाक की किताब तौरात पर अमल करने से साफ इनकार किया।
आखिर अल्लाह पाक का गजब हुआ और उन पर जिल्लत कायम हो गई, मुसल्लत कर दी गई जिल्लत। इरशाद हुआ दुरिबत अलैहिमु जिल्लतु वल मस्कना वबाउ बिगदबिन मिन अल्लाह, उन पर जिल्लत और गुर्बत मुसल्लत कर दी गई, खुदा के गजब के मुस्तहिक हो गए। बनी इसराइल पर जिल्लत क्यों मुसल्लत की गई, उन पर क्यों गुर्बत और अल्लाह पाक का गजब क्यों नाजिल हुआ, इसका सबब भी अल्लाह पाक ने बयान फरमाया कि ज़ालिका बिमा असव व कानू यातदून, ये इस वजह से थी कि उन्होंने नाफरमानी की, मुसलसल सरकशी करते रहे थे। एक जगह मैंने पढ़ा था, एक नौजवान कहता है, बचपन का उसने वाकया सुनाया कि बचपन में देखते थे कि वालदा ने एक मुर्गा पाला हुआ था और उस मुर्गे से बड़ी मोहब्बत करती थी। एक मखसूस टाइम पर वालदा मुर्गे को पिंजरे से निकालती और उनके हाथ में चने होते थे और मुर्गे को अपनी बगल में लेकर और मुर्गे को वो दाने खिलाती थी। मुर्गा जो है ना बड़ी मजे से वालदा के हाथ से वो दाने जो है वो चुगता था। तो मैं दिली दिल में सोचा करता था कि मुर्गे के कैसे मजे, कोई मेहनत नहीं, कोई मुशक्कत नहीं है, कैसा मजे से दाने मिल जाते हैं इसको। तो क्या एक मरतबा मुझे याद है, मैं लेटा हुआ था सहन में, वालदा ने मुर्गे को निकाला और मुर्गे को निकाल कर हस्बे मामूल अपनी हथेली खोली, उसमें दाने थे, मुर्गा दाने चुगने लगा। अचानक आज पता नहीं मुर्गे को क्या हुआ कि उसने ना जोर से ठोंग मारी वालदा के हाथ पर और काट लिया। अब जैसे ही उसने काटा ना तो वालदा ने के हाथ से वो सारे दाने गिर गए और वालदा भी बड़बड़ाती हुई मुर्गे को फेंका और अपने कमरे में चली गई। कहता है मैंने देखा कि हमेशा वो मुर्गा बड़े मजे से दाने चुगता था, आज उसने जो ठोंग मारी नतीजा क्या हुआ, सारे दाने बिखर गए। अब मुर्दा वही दाने खाने के लिए ख्वार होने लगा, कभी इधर घुसता एक दाना वहां मिलता, एक दाना वहां मिलता, एक दाना यहां से चुकता। तो मैंने कहा ये मुर्गा जो है अगर ये वालदा की उस पर ठोंग ना मारता तो जलील ना होता। बात समझिएगा, अल्लाह पाक की जो रहमतें हैं, जो बरकतें हैं, जो इज्जतें हैं, इनकी कदर की जाए तो बंदा रब ताला का शुक्र गुजार बनता है। अल्लाह पाक उसको मजीद इज्जत अता फरमाता है, मजीद तरक्की अता फरमाता है, मजीद खुशहाली अता फरमाता है। और जहां रब ताला की इस नेमतों को मिलने पर वो नाशुक्री करता है, नाफरमानी करता है और जनाब वो गुनाहों में मुबतला रहता है तो बिल आखिर जिल्लत और ख्वारी का उसका मुकद्दर बन जाती है। तो पाकिस्तान जो हमें मिला, यह आजादी की जो नेमत हमें मिली वो क्यों थी, ताकि हम इस्लाम के तौर तरीके अपनाएं, हम इस्लाम के तरीके पर चलें, आजादी के साथ अपने रब्बे करीम की इबादतें करें, आजादी से अपने इस्लामी उसूलों पर अमल करें। ये पाकिस्तान तो नमाजें पढ़ने के लिए बनाया गया था, लेकिन आज क्या देखें कि क्या मुसलमान नमाज पढ़ रहे हैं। पाकिस्तान तो इसलिए बनाया गया था कि आजादी के साथ रोजे रखे जाएंगे, कोई ऐसा अमल नहीं होगा कि जिसमें हमारे रोजे पर कोई कराहियत हो या हमें दुश्वारियां हो। लेकिन आज के मुसलमानों को देखे, धड़ल्ले के साथ माह रमजान में होटल खोले जा रहे हैं, धड़ल्ले के साथ खाना पीना जारी किया जा रहा है, मुसलमान कहलाने वालों के दफातरों में लंच ब्रेक दिया जाता है रमजान के महीने में, मुसलमानों के ऑफिस में उनकी फैक्ट्रियों में जनाब टी टाइम के नाम पर चाय पेश की जाती है मुसलमानों को। अरे मुसलमानों क्या हो गया, ये मुल्क तो इस्लाम के उसूलों पर अमल करने के लिए बनाया गया था, आज हम किस तरफ निकल गए। आज सुन्नतें अपनाना हमें मतलब अपने ही वतन में मुश्किल नजर आ रहा है कि दाढ़ी रखने वाले को मुल्ला मुल्ला कहकर चिढ़ाया जा रहा है, उसके रिश्तों में रुकावटें डाली जा रही हैं। मुसलमान लड़कियां ऐसे रिश्तों को पसंद नहीं कर रही जो इस्लामी उसूलों पर अमल करता हुआ नजर आए। अपने शोहरों को, अपने घर वालों को हराम रोजी कमाने पर उभारा जा रहा है। बेटा लाखों लाख रुपए लेकर आए,
वालदेन की खुशियां ही दुबाला हो जाती हैं, घर वाले खुशहालियां हो रही है कि जनाब वाह मेरे वाली साहब तो हर साल नई गाड़ी का मॉडल लेकर आ रहे हैं। पहले तो हम छोटे से फ्लैट में रहते थे, अब जनाब 500 गज का घर लिया, फिर जनाब 1000 गज का घर लिया, जनाब अब तो 2000 के बंगले में हम जनाब रह रहे हैं, बड़ी आलीशान कोठी है। मेरे वालिद साहब तो लाखों लाख रुपए अपने बच्चों को जनाब महाना जेब खर्च के लिए देते हैं। जो भी नया मोबाइल आता है मेरे घर में फौरन पेश किया जाता है। अरे नादानों, ये तो देखो कि ये सारी रकम आ कहां से रही है, कितने गरीबों का खून चूसकर ये नादान रिश्वतें लेकर अपने घर को बना रहा है, कितने गरीबों का हक पामाल कर ये अपने लिए नई नई गाड़ियां खरीद रहा है, ये अपने घरों में अपने बैंक बैलेंस में सोने के अंबार लगा रहा है, ये जनाब अपने बैंक बैलेंस को बढ़ाकर अरबों रुपए उसमें जमा कर रहा है। अरे क्या मरना नहीं है क्या? ये लाखों अरबों रुपए कमा कर रखने वाले क्या दुनिया से अपने साथ अपनी दौलत को लेकर गए हैं? क्या किसी भी ऐसे अरबपति शख्स की कोई अजीम कोई आलीशान कब्र बनाई गई है? ना ना। क्या उसके उसकी कब्र में कोई नोटों के बिस्तर बिछाए गए हैं? क्या उसकी कब्र में कोई फानूस और जनाब कोई एयर कंडीशन लगाए गए हैं? ना ना। हमें तो खाली हाथ ही दुनिया से जाना है, लेकिन अपनी ये नियमतें जो रब ताला ने हमें अता फरमाई कि हमारे पास अगर रब की कोई नेमत है और अगर अल्लाह पाक ने हमें कोई आसाइशें दी तो होना तो ये चाहिए था कि हम अपने गरीबों के साथ मदद करते इन मुश्किलात की घड़ी में, जबकि इलाज करना महंगा, जबकि जनाब बिजली के बिलों ने कमर तोड़ रखी, जनाब राशन लेना दुश्वार, अपने बच्चों को पालना दुश्वार। ऐसे में होना तो ये चाहिए था कि हम अपनी थोड़ी सहूलत में कमी करके अपने भाई को किसी तरह का कोई सहूलत फराम कर देते, उनके साथ कोई अच्छा हमदर्दाना कोई सलूक कर लेते। लेकिन मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, ये हमें नजर नहीं आ रहा। हमारा ये वतन हमारी माओ बहनों को हया की चादर दिलाने के लिए लिया गया था कि जनाब हम ऐसे मुल्क में रहें जहां हमारी माएं हमारी बहनें ये पर्दा करें। और माज़ल्ला आज का ये मुसलमान इस पर्दे को ढकोसले का कह रहा है, और जनाब ये तरक्की और जिद्दत का नाम बेपर्दगी को तो दिया जा रहा है। आप सोचे ये बेपर्दगी क्या थी? जमाने जाहिलियत का ये अंदाज था जब औरतें छोटे छोटे नंगे नंगे लिबास पहनकर अपना जिस्म जो है वो गैर मर्दों को दिखाया करती थी। कुरान में इसका तस्करा है कि जनाब ये दौरे जाहिलियत का अंदाज था जब मर्द और औरत नंगे होकर जनाब वो अपना वक्त गुजारा करते थे, और आज इसी को फैशन का नाम दिया जा रहा है, आज इसी को जनाब तरक्की का नाम दिया जा रहा है। नहीं मेरे प्यारे इस्लाम भाइयों, हम मुसलमान हैं, अल्लाह पाक ने हमको ये वतन अता फरमाया, हम इस नेमत की कदर करें, इस्लामी शियार अपनाएं, अपनी रोजी को हलाल करें, तकवा परहेजगारी की नेमत हासिल करने की कोशिश करें, अपने रब के हुजूर पाबंदी के साथ नमाजें अदा करें, सजदे करें, तौबा और इस्तिगफार करें। आज जो गर्मी, आज जो हालात ये हमें डराते नहीं है कि एक जरा सी गर्मी ने सबको तड़पा कर रख दिया, एक जरा सी पानी की तंगी ने सबको हिला कर रख दिया। वो रब करीम कितना करीम है जो इतनी नाफरमानियों के बावजूद भी हम पर अपनी रहमतें के दरवाजे बंद नहीं करता। फिर बारिशें हो गई, फिर ठंडी हवाएं चल पड़ी, फिर नेमतों की फरावानी हो गई, तो क्या ये नेमतों के मिलने के बाद फिर हम नमाजें कजा करें, फिर मस्जिदों से दूर हो जाए, फिर नेकियों से दूर हो जाए? और फिर जब ये 14 अगस्त का दिन आए कि जिस दिन रब ताला ने हमें ये आजादी की नेमत अता की, होना तो ये चाहिए कि इस नेमत के मिलने पर हम अल्लाह का शुक्र अदा करें, सजदा रेज हो जाए कि या अल्लाह तेरा शुक्र है कि तूने हमें ये नेमत अता की। इसके बरक्स जब ये 14 अगस्त का दिन आए, पूरा साल जिसने बाजा नहीं बजाया वो बाजे बना रहा है जी, पूरे साल जिसने अपनी दुकान पर कोई म्यूजिक का बॉक्स नहीं लगाया था, आज जश्न आजादी है, आज जनाब मेरे पास ग्राहक ज्यादा आएंगे, आज मैं जनाब फुल साउंड में म्यूजिक बजाऊंगा, गोया अल्लाह की नाफरमानी करेंगे? ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। इस 14 अगस्त का दिन कि जिस दिन अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए हम रब की हम्द सना करते, अपनी बच्चियों को बेपर्दा करके हम ऐसे पार्कों में लेकर जाएंगे,
ऐसे फंक्शनों में लेकर जाएंगे और माद अल्लाह घरों में ऐसा माहौल बनाएंगे कि जिसमें लड़के लड़कियां जो आपस में कजन्स के नाम पर जना बेपर्दगी करें। नहीं मेरे प्यारे इस्लाम भाइयों, म्यूजिक नहीं बजाना, बेहुदा रक्स नहीं करना, चीखो पुकार पटाखे ये हमारा अंदाज नहीं है, बेहूदगी बेहयाई के काम करना ये हमारा अंदाज नहीं है। नौजवानों, ये गलियों में हुल्लड़बाजी करना ये हमारा अंदाज नहीं है। सड़कों पर वन व्हीलिंग करके साइलेंसर निकालकर बेहुदा अंदाज में अपनी जिंदगी को गुजारना ये हमारा अंदाज नहीं है। क्योंकि कई ऐसे नौजवान जो अपने बूढ़े वालिदैन का अकेला सहारा होते हैं, लेकिन आज मुख्तलिफ नशे करके आइस का इस्तेमाल, नशों का इस्तेमाल करके अपनी वालिदैन के आंखों के सामने मौत का शिकार हो रहे हैं। वो वालिदैन जिनको उम्मीद थी कि मेरा ये बेटा अपनी जवानी में मेरे बुढ़ापे का सहारा बनेगा, आज वो नौजवान नशे करके और जनाब मुख्तलिफ अंदाज इख्तियार करके अपने वालिदैन के दिलों में खंजर चला रहा है कि वो जीते जी मर रहे हैं कि ये बेटा जिसको मैं सहारा समझ रहा था आज तो इसको जवानी में मुझे सहारा देना पड़ रहा है। इसके नशे पर माँ ने अपना सारा जेवर बेच दिया इसके नशे के इलाज में, बाप ने अपनी सारी प्रॉपर्टी जो इन बच्चों की मुस्तकबिल के लिए संभाल के रखी थी आज उस बेटी की जान बचाने के लिए वो लगा हुआ है। कभी अस्पतालों में जाएं, ये नशों के जो नौजवान आदि होते हैं इनके अस्पताल बने हुए हैं, आप जाकर देखें। खुदा की कसम, हम निगरानी शुरा के साथ एक अस्पताल में गए थे, यकीन माने तरस आए नौजवानों को देखकर, यार ये नौजवान ये नशे का आदि बन गया, इतनी अच्छी फैमिली का नौजवान ये नशे का आदि बन गया, क्या करें। बुरे दोस्तों की सोहबत, हमें तो हमारा दोस्त फ्री में नशा कराता है, अरे ये नशा फ्री में नहीं करा रहा, ये इन्वेस्टमेंट कर रहा है, आखिर में पूरा वसूल करेगा। किस तरह? आपसे आपके घर में चोरी करवाएगा, आप अपने वालिद के कारोबार में खयानत करेंगे, चोरियां करेंगे, बर्बाद कर देंगे पूरी फैमिली को। लिहाजा मेरे प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, हम जो वाकया सुन रहे हैं कि बनी इसराइल को आजादी अता की गई, उन्होंने इस नेमत की कदर ना की, शुक्र ना बजा लाए, अल्लाह पाक की नाफरमानी पर कमर बस्ता रहे, क्या हुआ इन पर जिल्लत मुसल्लत की गई। कहीं ऐसा ना हो हम भी नाशुक्री करें, आजादी की इस नेमत की कदर ना करें तो हम पर भी जिल्लत मुसल्लत कर दी जाए, हमें संभल जाना चाहिए। डॉक्टर इकबाल ने कहा था, मैं तुझको बताता हूँ तारीख उमम क्या है, मैं तुझको बताता हूँ तारीख उमम क्या है, शमशीर सिना अव्वल ताऊस रुबाब आखिर। के शमशीर सिना ये तलवार और नेजे, ताऊस रुबाब नाच गाना, मतलब ये कि कौमें पहले ख्वाब देखती हैं, तरक्की उरूज और कामयाबी के लिए जज्बा दिखाती हैं, जुनून होता है, बुलंदी और उरूज के लिए दिन रात मेहनत की जाती है, तब अल्लाह ताला इनकी मेहनतों का सिला अता फरमाता है, इनको तरक्की अता फरमाता है, यहाँ तक के कौमें बुलंदी और उरूज में सितारों तक जा पहुँचती है। फिर एक वक्त आता है लोग अल्लाह की नेमत भूल जाते हैं, गुरूर और तकब्बुर उनके सर पर चढ़ता है, गुनाह नाफरमानी अय्याशी फजूलियात में हद से बढ़ते हैं, तब अल्लाह पाक का गजब नाजिल होता है, इन पर तनज़ुली के गहरे गड़े में गिरा दिया जाता है। कौमों की यही तारीख है। जो आजादी, जो नेमत अल्लाह पाक ने हमें दी है, उसकी कदर करें। 14 अगस्त बेहूदियों का दिन नहीं है, यह हमारे शोहदा की बरसी का दिन है, यह हमारे खानदान के बड़ों की कुर्बानियों का दिन है। जरा पूछे जिनके घरों में 70-80 साल के बूढ़े हैं, उन्होंने अपने वालिदैन और दादाओं से सुना होगा किस तरह से छोड़ छाड़ कर अपने घरों ये यहाँ पहुंचे थे, रास्ते में कितने शहीद हुए थे, जरा पूछे कभी अपने बूढ़ों से किस तरह से काटा गया था, किस तरह से मारा गया था, किस तरह से अपनी इन जवान बेटियों को उन्होंने अपने हाथों से कब्र में दफनाया था, किस तरह से सारा साजो सामान छोड़कर ये इस वतन में आए थे, किस तरह से कुर्बानियां दी थी। और आज अगर हम कोई नेमतें मिली, ये घर मिले, ये पंखे मिले, एसी मिले, हर चीज जो मिली है हमको, ये हमको इस तरह से नहीं मिली, पका पकाया नहीं मिला, बहुत सो की कुर्बानियां। तो ये हमारे
शहीदों की बरसी का दिन है। वो तो यही चाहेंगे कि हमारी औलाद, हमारे ये बच्चे, ये हमको कुछ इसाले सवाब करते हैं और हम इस बरसी के दिन गाने बजाएं, हम इस बरसी के दिन हुल्लड़बाजियां करें, हम इस बरसी के दिन नाफरमानियां करें। ना ना मेरे प्यारे इस्लाम भाई, इनकी कुर्बानियों को याद करें, कभी तारीख के इन वाकयात को पढ़ें, इतनी आसानी से नहीं मिला। आज हम और आप जिन घरों में रह रहे हैं, ये हमारे जो भी बड़े घर के हैं, इनकी बड़ी कुर्बानियां हैं। आज एक बिजली का बिल आया, आप में मुझ में से कितने लोग हैं जो इसे हिल गए। आप सोचे जिस घर में आप और हम बैठे हैं, क्या ये घर ऐसे ही बन गया था? हमारे बड़ों ने कितनी कोशिशें की। आज हम धड़ल्ले के साथ अपने वालदेन को, बड़ों को कहते हैं कि आपने हमारे लिए क्या किया। ना मेरे प्यारे इस्लाम भाइयों, ये अंदाज जिंदगी बदले, अपने वतन, अपने मुल्क की तरक्की, खुशहाली, इसके लिए कोशिशें करें। अगर आज कहीं भी कोई ऐसी आजमाइश है, हम सब हिम्मत वाले हैं, हौसले वाले हैं, ये वक्त गुजर जाएगा, परेशानियों के ये दौर गुजर जाएंगे, आजमाइशों के दौर गुजर जाएंगे, लेकिन हमारा अंदाज याद रहेगा, हमारी हमदर्दियां याद रहेंगी, हमारी कोशिशें याद रहेंगी, हमारा गिरिया उजारी करना याद रहेगा, हमारे हाथ उठाने याद रहेंगे, हमारा तड़पना याद रहेगा, हमारी दुआएं करना याद रहेगा। हमें अपने अंदाज को चेंज करें। दावत इस्लामी ये मुल्क को मिल्लत की तरक्की के लिए कोशा है, मस्जिदें आबाद कर रही है, नौजवानों को बुराइयों के अड्डों से पकड़ पकड़ कर ला रही है। इसकी सूरत ये मदनी काफले, मदनी काफलों में सफर के जरिए दावत इस्लामी इन छुट्टियों से फायदा उठाती है। अल्हम्दुलिल्लाह हजारों नौजवान हैं जो इन छुट्टियों में पार्कों में बेहुदा काम करने के लिए नहीं चलते, वो मिशन बनाते हैं, हम काफलों में जाएंगे, काफलों में जाकर इस दिन भी अल्लाह के घर को आबाद करेंगे। जैसे 14 अगस्त का दिन होगा, इस्लाम में शुक्राने के नवाफिल पढ़ते हैं, सजदे करते हैं कि या अल्लाह तेरा शुक्र है तूने नेमत दी, मगर ऐ खुदा पाक वतन की तू हिफाजत फरमा, फजल कर इस पे सदा साया रहमत फरमा, आज है अमन वतन का मेरे पारा पारा, फिर मुहैया मेरे मौला इसे राहत फरमा, बच्चा बच्चा हो नमाजी मेरे पाकिस्तान का, और अता जज्बा ए पाबंदी ए सुन्नत फरमा। अल्लाह पाक हमारे वतन को सलामती दे और हमें भी इस अजीम नेमत के शुक्राने में खूब इबादत करने, तकवा और परहेजगारी वाली जिंदगी गुजारने की अल्लाह पाक हम सबको सादत नसीब फरमाए। आमीन बिजाए खातम नबीयीन सल्लल्लाहु मैं मुबल्लिग बनूं सुन्नतों का, खूब चर्चा करूं सुन्नतों का, हो करम बहरे खाके मदीना।